ये देखिए 1 सेकंड में सॉल्व रूबिक्स क्यूब 1 2 3। ओ ये ऐसे में आपको कैसे करना है मैं आज आपको इस वीडियो में बताना चाहता हूँ। आपको पहले एक ऐसा क्यूब ले लेना है और ये एल्गोरिज्म जो आपके लिए है इसे करना है। जैसे पहला एल्गोरिज्म क्या है, U D L to U B to D to B to D to L, फिर F प्राइम, फिर U और D, फिर R प्राइम, फिर U, फिर F2, फिर L, फिर F, L। आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, मतलब आपकी 3 साइड सॉल्व रहेंगे और 3 साइड अनसॉल्व। ये एल्गोरिथम आपके लिए ही है। ये देखिए 1 2 3। ओह भी सही से नहीं 1 2 3। ओ भाई साहब सॉल्व हो गया। आपको ऐसे वीडियो के लिए लाइक करना पड़ेगा और सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अब मेरी वीडियो देखिए जाकर।